दोस्तों, यह लड़की यहाँ आती है और कहती है, पंडित जी यह लो, राम मंदिर के लिए चंदा बॉक्स में अंडे देखकर पंडित जी बोलते हैं, तुम हमारे राम जी के लिए ये क्या दे रही हो? लड़की कहती है, पंडित जी ये 1 लाख रुपए हैं। पंडित जी कहते हैं, मूर्ख लड़की, तुम अंडों को 1 लाख रुपए बता रही है, जरा देखो तो सही, इसमें क्या है? जैसे ही लड़की अंडे देखती है तो लड़की चौंक जाती है और कहती है, मैं तो पैसे लेकर आई थी, इसमें अंडे कहां से आ गए? फिर पंडित जी कहते हैं, मैं अभी पुलिस को कॉल करता हूं। तभी कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर आप सब चौंक जाएंगे। वह देखने से पहले जो भी श्री राम मंदिर बनने से खुश है वो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। तभी एक लड़का वहां आ जाता है और कहता है ये सच बोल रही है, और सब दिखा देता है कि कैसे उस दुकान वाले ने पैसे निकालकर उसमें अंडे रख दिए। फिर पंडित जी कहते हैं, मुझे माफ करना बेटी, मैं उस दुकान वाले को छोड़ूंगा नहीं।